Oh my god, I got finally on my hand this Mars viral product guys. मैं बहुत दिनों से मतलब सर्च कर आउट ऑफ स्टॉक एंड फाइनली ये मेरे हाथ पे मैंने बहुत सारी वायरल प्रोडक्ट ऑर्डर करी है। तो मैंने वो लिपस्टिक जो इतने दिनों से मैं ढूंढ रही थी फाइनली ये मेरे हाथ पे आ चुकी है गाइज एंड मैंने ओपन भी कर दिया था। तो चलो दिखाती हूँ मैंने क्या क्या ऑर्डर करा है। आई ऑर्डर दिस मार्स मूस लिपस्टिक्स एंड 2 लिप लाइनर्स। फर्स्ट शेड है ये 01 एंड इसकी पैकेजिंग देखो गाइस कितनी ज़्यादा लग्जरी है। इनकी स्वॉचेस भी गाइस इतना पिगमेंटेड है। सेकेंड शेड है ये 04 एंड गाइस अंडर 300 आपको इतना अच्छा लिपस्टिक्स मिलने वाला है, स्मूथ लाइक बटर गाइस। एंड द लिप लाइनर शेड इज 04 एंड 13। फाइनली फाउंड गाइस, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ और आप भी ज़रूर जाके ऑर्डर करने का बेस्ट रिकमेंडेशन है। मार्स की ये प्रोडक्ट जस्ट स्मूथ गाइस बटर की जैसे, आप लोग ज़रूर जाके इसे ऑर्डर करो। मैं बहुत ही से